रात के टाइम में सो, ऊपर से इतनी तेज घुर्राती, सो नहीं ना देती। यार सही से सो जाओ ना यार। सुनाई ना आ रही है? नहीं। ए, सुना रहे हो? ये थोड़े घुर्राटे कम कर लो यार। अच्छा, हमको सिखा रिया है। हम भी सोंगे यार, मैं भी सोऊंगी। थोड़े घुर्राटे कम कर लो यार। तेरे घुर्राटे कम कर लो अपनी। सही से सो। Oh no! सही से सो जाओ। इतनी तेज आवाज करोगी, मैं कैसे सोऊंगी? हैं? कैसे सोऊं? सो जा यार। कैसे सोऊं? हैं? छाती में दर्द हो रहा है मेरी। इतनी तेज आवाज करके सोओगे यार? निकल नहीं मेरे मुंह से, तो मैं क्या करूं? सो जा। आराम से सो जियो अब। आवाज नहीं करोगी बिल्कुल, बिल्कुल शांत होके। फिर
अरे यार, तमीज से लेट जाओ भाई, तमीज से सो जाओ। अरे यार, नीचे जाके सो जाओ। सुनाई ना आ रही है? हैं? आवाज ना आ जाए दोबारा। यार तुम ही सो जाओ, तुम ही सो। लो, सो तुम ही, मैं उठ के बैठ रही हूँ, उठ के बैठ रही हूँ। पूरे दिन में काम करके सो, रात को आराम से। एक जो आदमी सोने न देते। ओए, सुनाई ना आती है? दारू वारू पी ली का? अरे भैया जी तो पागल है। बंदे को आज कब दिन निकले और रात में कुछ बोलूंगी तो पड़ोसी उड़ोसी और उठ के आ जाएंगे। ओए कुमकड़न, बैठी रह रही मेरी, ना सो रही। या आदमी से तो मैं दुखी हो गई हूँ। मैं यहाँ सोऊं कि ना सोऊं? है? यहाँ सोऊं या ना सोऊं? कहीं और सो जाऊं जाके? क्या है? है? कहीं और सो जाऊं? कहाँ सो जाऊं? खा रखो है क्या कुछ दिखाई? सो जा, मैं जा रही हूँ। हे भगवान। यार कहाँ सोऊं? अभी बताऊंगी, देख अभी बता रही हूँ मैं।
no, no, no. अरे जी तो बहुत कुमकड़न है यार। उठ के बैठो, उठ के बैठ जाओ। पूरी बोतल लौट दूं? उठ के बैठ जाओ। क्या है क्या है? कौन सोता है ऐसे? दर्द हो रहा है। सो जा मेरी यार, नींद हराम करके दर्द हो तुम रहा है, सो सिर्फ सो अकेले। जा। तो मैं सो तो जा। बैठ जाओ उठ के। अब मैं सोन दूंगी नहीं, अरे दर्द अब मैं सोन दूंगी। बालकनी में जाके सो। कौन लेता है तुम्हें तेज तेज गिर्राटे? सो जा यार। अब मत लियो। सो आराम से, मैं जा रही हूँ। सो, मैं आराम से सो तुम, मैं जा रही हूँ। तो हेलो गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, और जो चैनल पर नए हो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार देना। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।